चैनल को सब्सक्राइब करंतु, बेल बटन ऑन करंतु। हेल्थ आयुर्वेदा होम रेमेडीज वीडियो ओडिया भाषा रे देखंतु। आजिर वीडियो रे ठंडा, खास, तंटी जंत्रणा हेबा एही सब रोगर घरोई उपचार विषय रे क्लियरली कह जायछि। जनरली एही सब रोगर मुख्य कारण लो इम्यूनिटी सिस्टम। किछि भाइरस अटैक हेतु मध्य एही परि ठंडा, खास रोग शरीर रे देखा जायथाय। इम्यूनिटी सिस्टम किपरि स्ट्रांग करिवे बा इम्यूनिटी सिस्टम को किपरि आहुरी भलो रखिबे ताहार वीडियो जदि आपण देखिबाकू चाहुचंदी तेबे कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु। जेते अधिक रु अधिक कमेंट आसीबो देन इम्यूनिटी सिस्टम ऊपर एक स्पेशल सीरीज पब्लिश करा जिवो। जदि आपण ठंडा, खास, आस्थमा, सोर थ्रोट, एलर्जी, कोल्ड एही परि रोग रे पीड़ित अछंती, डिजीज कंट्रोल रे आसी पारु नाही, देन स्क्रीन रे दे जायथिबा नंबर रे कॉल करंतु। 100% आयुर्वेदिक मेडिसिन सह 100% श्योर शॉट रिजल्ट। ठंडा, खास एही रोग रे अन्य किछि लक्षण मध्ये देखा जायथाय, जेपरि कि नाकरू कंटिन्यू पानी बाहरिबा, नाक जाम हेबा, तंटी जंत्रणा हेबा, इवेन कौनसी खाद्य खाइबा समय मध्ये तंटी पेन होइथाय, तंटी रे कफ रहिला परि फील हेबा, स्पेसिफिक खास सेही समय अधिक होइथाय, छाती जाम लागिबार कंप्लेन मध्ये जदि आपनको ठंडा होइछि तेबे फील करंती। अधिक ठंडा और अधिक खास हेबा द्वारा मांसपेशी दरज होइथाय, शरीर जंत्रणा लागिथाय, ता सहित मुंड जंत्रणा हेबा मध्ये एक कॉमन कंप्लेन रहिथाय। शरीर रे हल्का ज्वर रहिबार कंप्लेन रहिथाय। छिंक बारंबार हेबा, स्पेशली सकाल समय रे अधिक रु अधिक छिंक होइथाय एवं किछि काम करिबाकू इच्छा न हेबा, खाइबारे मध्ये इच्छा कमी जिबा। एही परि सब लक्षण जदि आपनको ठंडा, खास रोग हुए तेबे आपण फील करंती। ता सहित वीकनेस रे मध्ये एक कंप्लेन रहिथाय। एही परि सब लक्षण को घरोई उपचार द्वारा किपरि ठीक करि परिबे एही वीडियो रे वर्तमान आपण संपूर्ण भाबे बुझी परिबे। तो एथिरे कोन कोन इंग्रेडिएंट्स आवश्यक, जहाँ भी किछि आवश्यक ता घरे रोसई रूम रे आपनको मिलि जिवो। गोटाए छोटो खंड अदा, 20टी कला मरीच, 10टी लवंग, गोटे बड़ चामच महू, अल्प हलदी पाउडर 1/4 स्पून हलदी पाउडर एवं अल्प सैंधव लवण। तो यह को किपरि प्रिपरेशन करिवे। फास्ट स्टेप 20टी गोलमरीच और 10टी लवंग को हल्का गरम गैस रे भलो भाबे भाजी दियंतु। एथिरे कोनोसे ऑयल बा घीर व्यवहार करिवे नाही। केवल गरम गैस को ऑन करी आपण तावा उपरे एही गोलमरीच लवंग को 2 रु 3 मिनट भाजिबे। देखिबे ताहार कलर धीरे धीरे चेंज हेबार लागिवो एवं एही प्रिपरेशन को भलो भाबे गुंड करि देबे। सेकेंड स्टेप रे अदा को भलो भाबे सफा पानी रे धोई देबे। एहा को हल्का गरम कर देबे। गरम करि सरला परे छोटो छोटो पीस करी काटी देबे। सफा कपड़ा रे सेही कट्टा होइथिबा अदा को भलो भाबे ताकू चिपुड़ी तार रस बाहर कर दियंतु। थर्ड स्टेप रे अदार जो जूस बा रस बाहरी थिला सेथिरे महू, हलदी और सैंधव लवण को मिक्स कर दियंतु। जहाँ आगरू जो क्वांटिटी कुहा जाइथिला सेही अनुसार एहा को भलो भाबे मिक्स कर दियंतु। जदि देसी महू आपनको मिलुची तेबे ताहार व्यवहार करंतु, रिजल्ट आहुरी भलो आसीबो। फोर्थ स्टेप रे ए जो मिक्स तयारी करले अदा, महू, हलदी और सैंधव लवण मिसाई सेथिरे आगरू जो गोलमरीच और लवंग गुंड करी रखिथिले ताहाको भलो भाबे एही जो प्रिपरेशन रे मिक्स कर दियंतु। एही जो प्रिपरेशन तयारी हेला एहा सखाळे गोटे चमच खाली पेट रे गरम पानी सह यूज करि परिबे, व्यवहार करि परिबे एवं रात्र गोटे चमच खाई सरला परे एहा को व्यवहार करि परिबे। एथिरे ठंडा, खास, कफ एवं तंटी जंत्रणा एही सब एवं तंटी पेन हबा
एहीपरि सब रोग ठीक होई परिबो एवं यह बेस्ट होम रेमेडी कोल्ड कफ एवं थ्रोट पेन पाई। तो एहीपरि होम रेमेडी वीडियो जदि आपण देखिबा चाहउछंती चैनल को सब्सक्राइब करंतु, वीडियो को जेते होई परिबो लाइक करंतु, शेयर करंतु आपन को फेसबुक ग्रुप व्हाट्सएप ग्रुप माध्यम रे। जहाँ भी आपनकर क्वेश्चन रहिला सजेशन रहिला कमेंट बॉक्स रे कमेंट करंतु। वीडियो को संपूर्ण देखि दिबा हेतु हृदयर सह नमस्कार।